दोस्तों, कंप्यूटर में इंग्लिश टाइपिंग सीखने के लिए 3-4 एक्सरसाइज होती हैं। तो आज की इस वीडियो में हम आपको इंग्लिश टाइपिंग सीखने की फर्स्ट एक्सरसाइज बताएंगे। आज के टाइम में लोग यही चाहते हैं कि कम से कम टाइम में और जल्दी से जल्दी हम एक टाइपिस्ट बन जाएं। तो दोस्तों, सच में टाइपिंग सीखना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, आपने अभी तक बहुत सारे वीडियो देखा होगा, लेकिन हम इस वीडियो में आपको टाइपिंग सीखने की जो ट्रिक प्रोवाइड करेंगे वो शायद अभी तक आप नहीं जानते होंगे। और हमारी इस ट्रिक को अगर आप फॉलो करेंगे तो 100% आप एक हफ्ते में टाइपिंग सीख जाएंगे। तो मैं हूँ गुफरान टाइपिस्ट। वीडियो को पहले ही कर दीजिए लाइक और मैं आपको स्क्रीन पर ले चलता हूँ। दोस्तों, हम गारंटी देते हैं कि आप एक हफ्ते में इंग्लिश टाइपिंग सीख जाएंगे। और अगर आप कंप्यूटर में कमज़ोर हैं तो शायद आपको इंग्लिश टाइपिंग सीखने में 15 से 20 दिन लग जाएं, लेकिन आप टाइपिंग सीख ज़रूर जाएंगे। तो चलिए हम आपको आज फर्स्ट एक्सरसाइज बता देते हैं। देखिए, हमारी पहली एक्सरसाइज है ASDF सेमीकोलन LKJ। दोस्तों, टाइपिंग सीखने के लिए सबसे पहले आपको कीबोर्ड में होम रो को जानना होगा। होम रो किसे कहते हैं? तो देखिए, कीबोर्ड में ये जो हमारे बीच वाली लाइन होती है इसे ही होम रो बोलते हैं। तो दोस्तों, टाइपिंग सीखने के लिए सबसे पहले आपको कीबोर्ड की होम रो पर इस तरह से दोनों हाथों को रखना है। आपको होम रो पर से हाथ नहीं हटाना, जैसा कि आप देख रहे हैं। ओके दोस्तों, आपको अपने दोनों हाथों को कीबोर्ड की होम रो पर रखना है। उसके बाद बाएं हाथ की छोटी वाली उंगली से शुरू करना है। लेकिन कैसे? तो देखिए, पहले A दबना चाहिए, फिर S दबाइए, इसके बाद D और बाद में F, मतलब ASDF टाइप करिए। फिर दाहिने हाथ के अंगूठे से स्पेस दबाना है। ओके, अब आपको दाहिने हाथ की छोटी उंगली से शुरू करना है। पहले सेमीकोलन, फिर L, फिर K और फिर J। ठीक इसी तरह ASDF, फिर स्पेस और फिर सेमीकोलन LKJ, मतलब ASDF स्पेस सेमीकोलन LKJ। दोस्तों, टाइपिंग सीखने की ये हमारी पहली एक्सरसाइज है, ASDF स्पेस सेमीकोलन LKJ। आपको ये पहली एक्सरसाइज MS वर्ड पर एक दिन में 4 घंटे टाइप करना है। दोस्तों, ध्यान से समझ लीजिए। अब हम आपको एक ऐसी ट्रिक बता दें। अगर आपके पास कंप्यूटर नहीं है और लैपटॉप है तो लैपटॉप में आप कीबोर्ड लगा लीजिए और MS वर्ड पर आपको एक दिन में 4 घंटे करना है। अगर आपको ये एक्सरसाइज एक दिन में 4 घंटे कंटिन्यू टाइप करना बोर लग रहा हो तो आप एक घंटा अलग अलग टाइप कर सकते हैं, लेकिन दिन भर में 4 घंटे ज़रूर करिए। आपको पहली एक्सरसाइज इतनी ज़्यादा टाइप करना है कि आप ASDF स्पेस सेमीकोलन LKJ को टाइप करने में बिल्कुल एक्सपर्ट हो जाएं। तो दोस्तों, जब तक आप ये एक्सरसाइज टाइप करिए, अगली एक्सरसाइज हम नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। टेक केयर।